रेगिस्तान के किनारे एक सूखा पेड़ था। उसी पेड़ पर एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। एक दिन उसने देखा, रेत पर एक घायल ऊंट का बच्चा पड़ा था। तेज धूप में वो प्यास से तड़प रहा था। वो दूर नदी तक उड़कर जाती, अपनी छोटी सी चोंच में पानी भरकर लाती और ऊंट के बच्चे के मुंह में टपका देती। शाम तक कुछ लोग वहां से गुजरे। उन्होंने ऊंट के बच्चे को देखा और पास ही भीगी रेत देखकर समझ गए कि कोई उसकी मदद कर रहा था। ऊंट का बच्चा बच गया। कुछ